हेलो गाइस, देखते हैं तो काजू क्या कर रही है। हेलो काजू। ये आज काजू कुछ अजीब अजीब सी आवाज़ें निकाल रही है। मंकी आवाज़। हाँ बेटा काजू, नो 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 नो, चढ़ने की कोशिश कर रही है स्टॉल पे। आज काजू ने कहीं ये आवाज़ सुन लिया है, तभी से मंकी की आवाज़ निकालने की कोशिश कर रही है। हैं? हाँ? क्यों क्यों सपना, कौन सी आवाज़ लग रही है? बंदर की। बंदर बंदर ऐसे बोलता है? हाँ? काजू काजू जरा बता दो कैसे आवाज़ निकाल रहा है। ये तो बच्चा। वेरी गुड, जरा फिर से दिखा दो बेटा। ये काजू का फेवरेट हैंकी तौलिया। फेवरेट तौलिया जिसे वो बंदरों की तरह काटती रहती है। काजू बेटा, ये आवाज़ है जो काजू ने आज सीखा है, अलग अलग सी आवाज़ निकालना, और ये आधे घंटे से यही लड़की कर रही है। बेटा काजू बेबी, बस हो गया? अरे बात भी तो कर लिया करो कुछ। नो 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 नो, आज ही चढ़ गई टेबल में। हाँ अरे रे, नहीं बच्चा नहीं, ऐसे नहीं करते। काजू फिर से दिखाओ कैसे आवाज़ निकाल रहा है। नहीं निकालेगा? हाँ बेटा। ओके, थैंक यू गाइस, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बाय एवरीवन।